सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से हैं परेशान तो अपनाइए ये 15 घरेलू नुस्खे। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदी नींबू की रस की डालें। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें, आपको खांसी ज़ुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी। गर्म पानी, जितना हो सके गर्म पानी पिएं, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध ज़ुकाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। नंबर 4, गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी ज़ुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नंबर 6, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी ज़ुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। आंवला में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। 8, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। 9, अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबाल लें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। ज़ुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 10, अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें, इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में ख़राब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। नंबर 13, अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से खांसी में आराम मिलता है। नंबर 14, काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। 15, गर्म पदार्थ का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज़ करें। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।